अभी एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, दिखाना भी सब। अब ये पानी की बोतल है, ठीक है, कोई सी भी ब्रांड होगी। और मैं व्यू दिखाता हूँ। अभी हम हैं बादलों के ऊपर त्रिवेणी ट्रैक पे, ठीक है, बादल ही बादल हैं। ठीक भाई, तुम लोगों की सिटी का पानी ख़राब है, ठीक है, हिमाचल या उत्तराखंड या और कहीं का नहीं है, ठीक। तो है ना, यहाँ का तुम नॉर्मल बात पानी भी पियोगे ना तो भी कोई इशू नहीं है, ठीक है। तुम्हारा पानी है जिसमें पॉइजन है, इन नेचर के बीच में है, यहाँ का पॉइजन नहीं है, ठीक है। तो जो तुम्हारी माइंड को वॉश किया हुआ है ना कि पानी ख़राब है, बोतल का पानी पियो तो ही सेफ़ है, ठीक। जो तुम्हारे टैप वाटर आ रहा है वो बेकार है, वो इसलिए है क्योंकि तुम्हारा पानी अच्छा है नहीं, ठीक है। ना तुम्हें गवर्नमेंट प्रोवाइड करवा रही है, ना तुम्हारी हवा साफ़ है, ना तुम्हारा पानी साफ़ है। और बस ये है, तुम लोग नेचर को क्या दे सकते हो? कुछ नहीं दे सकते इसके अलावा ना, बस ये दे सकते हो, ठीक है।